तो इन दोनों में से कौन सा कलर बेस्ट है, आज मैं इसी चीज का टेस्ट करने वाला हूँ। ये है 10 वाली क्रेयॉन्स कलर और ये है 10 वाली स्केच कलर। स्केच कलर के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और क्रेयॉन्स कलर के लिए मेरी वीडियो को लाइक कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं एक ड्राइंग शीट को दो पार्ट में डिवाइड कर लेता हूँ। एक तरफ स्केच कलर लिख लेता हूँ और दूसरी तरफ क्रेयॉन्स कलर लिख लेता हूँ। आज मैं ज्यादा कुछ ना सोचते हुए व्हाट्सएप लोगों को ड्रॉ करने वाला हूँ। ये बनाना तो मेरे लिए बहुत ज्यादा इजी, चाहे आपके लिए भी इजी है तो मुझे कमेंट करके बताएं। लगभग 5 मिनट के अंदर मैंने दोनों लोगों को बनाकर तैयार कर लिया था। अब बारी में कलर करने की, तो सबसे पहले मैं स्केच कलर से कलर को करने लगता हूँ। स्केच कलर तो मैं ज्यादातर आउटलाइन में यूज करता हूँ, लेकिन आज मैं इसको अंदर भी फिल कर रहा हूँ। आपको स्केच कलर कैसे लगते हैं मुझे कमेंट करके बताएं। अब बारी थी क्रेयॉन्स कलर से कलर करने की, तो मैं जल्दी से लग जाता हूँ क्रेयॉन्स कलर से व्हाट्सएप लोगों में कलर करने के लिए। क्रेयॉन्स कलर तो हमेशा से मेरे फेवरेट है और मैं ज्यादातर 10 वाले कलर ही यूज करता हूँ। तो देखते देखते मैंने दोनों लोगों में कलर फिल कर लिया। आपको इनमें से कौन सा ज्यादा अच्छा लगा मुझे कमेंट करके बताएं।